मेरा बीपी नॉर्मल हो गया। बीपी का पेशेंट था, मेरा बीपी ख़त्म हो गया। ये जो मेरे को सर्दी जुकाम वाली साल डेढ़ साल से समस्या चल रही थी, ये बिल्कुल ख़त्म हो गई। वो GGM-5 14 दिन का ऑनलाइन प्रोग्राम चलते चलते ही ये सब बीमारियां, शुगर थी वो भी लेवल पर आ गई। मैं KL रैकवार, ग्राम भोपाल, ये सूरत में 3 दिन का सेठ विजडम वर्कशॉप है, उसको अटेंड करने आया हूँ। ये PSSM से मेरी मिसेज जुड़ी हुई थी, श्रीमती मीना, और उन्होंने इसके बारे में मुझे जब बताया तो मैं भोपाल में एक 3 दिवसीय शिविर हुआ था, जिसमें यहाँ से बड़े अच्छे मास्टर से जो स्पेशलिस्ट है वो गए हुए थे। सारिका मैडम भी गई थी और राम राजू सर गए थे और मैडम ये मुखर्जी मैडम थी। 3 दिन का वर्कशॉप अटेंड किया तो लगा कि वास्तव में ध्यान करने से हम खुद अपनी समस्याओं का निवारण, बीमारियों का निवारण कर सकते हैं। इसके बाद डॉक्टर धीरेन्द्र सरीन इसी से जुड़े हुए हैं, नेचुरोपैथी है, वो उनका भी एक कार्यक्रम भोपाल में हुआ था, वो भी मैंने अटेंड किया और जो उनकी स्पीच सुनी और मैंने पाया कि वास्तव में हमें इससे बहुत जल्दी नज़दीक से जुड़ जाना चाहिए ताकि हम स्वस्थ रहें और दूसरों को भी स्वस्थ रहने के लिए प्रेरित कर सकें, मेडिटेशन के लिए प्रेरित कर सकें। और फिर डॉक्टर सरीन एक GGM वर्कशॉप करते हैं ऑनलाइन, जिसका पूरा नाम है गोली को गोली मारो। वो मैंने उनका जून जुलाई में एक GGM-5 कार्यक्रम था, वो ऑनलाइन अटेंड किया। तो मैं वास्तव में आपको बताना चाहता हूँ कि मैं खुद आश्चर्यचकित रह गया। मेरे को सर्दी जुकाम हमेशा बनी रहती थी, ये करीब मेरे को 1.5-2 साल से चल रहा था। दिन भर छींकें आना, नाक का कंटिन्यूस टपकना, बड़ा परेशान था। अंग्रेजी दवाई करने से भी कोई लाभ नहीं हो रहा था। तो ये GGM-5 जो किया तो उससे मेरे को बड़ा लाभ हुआ। एक तो मेरा बीपी नॉर्मल हो गया, बीपी का पेशेंट था, मेरा बीपी ख़त्म हो गया। ये जो मेरे को सर्दी जुकाम वाली साल डेढ़ साल से समस्या चल रही थी, ये बिल्कुल ख़त्म हो गई। वो GGM-5 14 दिन का ऑनलाइन प्रोग्राम चलते चलते ही ये सब बीमारियां, शुगर थी वो भी लेवल पर आ गई। तो ये भी डॉक्टर सरीन भी इसी से नेचुरोपैथी के डॉक्टर हैं और अपने मेडिटेशन से ही जुड़े हुए हैं। तो ये दोनों का ऐसा बढ़िया कॉम्बिनेशन है, मेडिटेशन और नेचुरोपैथी का, कि आदमी बिना दवा के पूर्ण स्वस्थ हो सकता है, अपने परिवार को स्वस्थ कर सकता है, अपने कॉलोनी आस पड़ोस को, अपने शहर को, और इस तरह पूरे ये जब चेन चलेगी ना, तो जैसा हमारे ब्रह्म ऋषि पात्री जी का जो संदेश है और उनका जो उद्देश्य था वो वास्तव में हम सब मिलकर पूरा कर सकते हैं। शाकाहार जगत बनाएंगे, सभी को ध्यान सिखाएंगे और इससे घर घर में ध्यान का जब चलन हो जाएगा तो लोगों को डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अहम ब्रह्मास्मि और तत्त्वम् अस्मि, ये बिल्कुल कि मैं ही ब्रह्मा हूँ, ये पूरा फलीभूत हो जाएगा। और मैं सभी से निवेदन करूंगा कि खुद जुड़े और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस मुहिम से जोड़ें। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।